पुलिस का नाम सुनते ही हाथ पैर फूल जाते हैं अगर कभी पुलिस के चक्कर में पड़ गए तो ये समझ नहीं आता कि क्या करें क्या ना करें लेकिन डरने की जरूरत नहीं है दंड प्रक्रिया संहिता यानी कि सी ने आपको कुछ अधिकार दिए हैं जब पुलिस आप पर कार्रवाई करने आए तो आप इन अधिकारों का प्रयोग कर सकते हैं लेकिन इसके लिए आपको पता होना चाहिए कि आपको वो कौन कौन से अधिकार मिले हैं जिसका उपयोग आप पुलिस या कार्रवाई के वक्त कर सकते हैं आइए जानते हैं कुछ अधिकार जो कानून ने देश के हर नागरिक को दिए है जब पुलिस आपको गिरफ्तार करने आए तो सीआरपीसी की धारा पचास के अनुसार आपको अधिकार दिया गया है की आप पुलिस से अपनी गिरफ्तारी का कारण पूछ सके और पुलिस को ये कारण बताना भी पड़ेगा आपको गिरफ्तार करने के लिए जो पुलिस अधिकारी आया है उनका वर्दी में होना आवश्यक है साथ ही उनकी वर्दी पर उनका नेम प्लेट भी होना चाहिए और उस पर साफ साफ शब्दों में पुलिस अधिकारी का नाम लिखा होना चाहिए सीआरपीसी की धारा पचास ए के मुताबिक गिरफ्तार किए व्यक्ति को अधिकार होता है कि वो अपनी गिरफ्तारी की जानकारी अपने परिवार को दे सके अगर वो देने में असमर्थ है तो पुलिस को खुद उसके परिवार को जानकारी देनी होगी सीआरपीसी की धारा इकतालीस बी के अनुसार पुलिस को एक अरेस्ट मेमो तैयार करना होता है जिसमें गिरफ्तार करने वाले पुलिस अधिकारी की रैंक गिरफ्तार करने का टाइम और पुलिस अधिकारी के अतिरिक्त वहाँ मौजूद प्रत्यक्षदर्शी के भी हस्ताक्षर होते हैं इस मेमो में गिरफ्तार किए गए व्यक्ति से भी हस्ताक्षर कराना अनिवार्य है सीआरपीसी की धारा चौवन के मुताबिक गिरफ्तार किया गया व्यक्ति अगर मेडिकल जांच की मांग करता है तो पुलिस को उसकी मेडिकल जांच करनी होगी मेडिकल जांच करने का फायदा ये है कि अगर आपके शरीर में कोई चोट नहीं है तो कस्टडी में अगर आपको कोई चोट लगती है तो उसकी जिम्मेदारी पुलिस की होगी और ये आपके पास पुलिस के खिलाफ एक सबूत होगा कानून के मुताबिक गिरफ्तार किए गए व्यक्ति की हर 48 घंटे बाद मेडिकल जांच कराई जानी चाहिए सीआरपीसी की धारा सत्तावन के मुताबिक पुलिस किसी व्यक्ति को 24 घंटे से ज्यादा हिरासत में नहीं ले सकती है अगर पुलिस किसी को 24 घंटे से ज्यादा हिरासत में रखती है तो उसे सीआरपीसी की धारा छप्पन के मुताबिक मजिस्ट्रेट की इजाजत लेनी होगी और मजिस्ट्रेट को यह बताना होगा की क्यों हिरासत की अवधि बढ़ाई जा रही है सीआरपीसी की धारा इकतालीस डी के अनुसार गिरफ्तार किए गए व्यक्ति के पास ये अधिकार होता है कि वो पुलिस जांच के दौरान कभी भी अपने वकील और अपने परिजनों से बातचीत कर सके अगर कोई अपराध गंभीर नहीं है तो गिरफ्तार किए जाने वाले व्यक्ति को गिरफ्तारी वारंट देखने का अधिकार है लेकिन अगर अपराध गंभीर है तो पुलिस बिना वारंट भी गिरफ्तार कर सकती है भारतीय दंड संहिता ने महिलाओं को कुछ विशेष अधिकार दिए हैं सीआरपीसी की धारा छियालीस ए के अनुसार किसी भी महिला को सूरज डूबने के बाद और सूरज निकलने से पहले गिरफ्तार नहीं किया जा सकता लेकिन अगर कभी ऐसी परिस्थिति आई कि महिला को रात में ही गिरफ्तार करना होगा तो पुलिस को एरिया मजिस्ट्रेट से इजाजत लेनी होगी सीआरपीसी की धारा छियालीस के मुताबिक महिला को केवल महिला पुलिसकर्मी ही गिरफ्तार कर सकती है कोई पुरुष पुलिसकर्मी किसी महिला को हाथ नहीं लगा सकता सीआरपीसी धारा पचपन एक के मुताबिक गिरफ्तार किए गए व्यक्ति की सुरक्षा और स्वास्थ्य का ख्याल पुलिस को रखना होता है दंड संहिता के अलावा भारतीय संविधान ने भी आपको कुछ मौलिक अधिकार दिए हैं अगर किसी व्यक्ति को गैर कानून ढंग से गिरफ्तार किया जाता है तो यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 20, 21 और 22 में दिए गए मौलिक अधिकारों का हनन है संविधान के अनुच्छेद 20 के अनुसार एक व्यक्ति को एक अपराध के लिए सिर्फ एक बार सजा होगी अपराधी को अपराध करते वक्त जो कानून है उसी के हिसाब से सजा मिलेगी अपराध करने के बाद अगर कोई नया कानून बना तो उसके हिसाब से सजा नहीं हो सकती पुलिस किसी भी व्यक्ति को खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं कर सकती संविधान के अनुच्छेद इक्कीस के अनुसार किसी भी व्यक्ति को कानून द्वारा स्थापित प्रक्रिया के अतिरिक्त उसके जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जा सकता संविधान के अनुच्छेद 22 के अनुसार अगर किसी व्यक्ति को मनमाने तरीके से हिरासत में लिया गया हो तो उसे तीन तरह की स्वतंत्रता मिलती है पहली हिरासत में लेने का कारण बताना होगा दूसरी 24 घंटे के अंदर उसे मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा और तीसरी गिरफ्तार व्यक्ति को अपनी पसंद का वकील चुनने का अधिकार होगा अगर ये अधिकार आपको पता हो तो कोई भी आपको गैर ढंग से गिरफ्तार नहीं कर सकता इसलिए अपने इन अधिकारों के बारे में जान ले और याद रख